दोस्तों नमस्कार। मंदिरों की पावन धरा भारत में आज हम आपको ले चलते हैं झारखंड के देवघर, वही देवघर जहां स्थित है बाबा बैद्यनाथ का धाम। अब ये तो हम सभी जानते हैं कि देवघर मंदिर 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक है, लेकिन इसके अलावा यह मंदिर एक प्रमुख शक्तिपीठ भी है, क्योंकि माना जाता है कि यहाँ माता सती का हृदय गिरा था। भगवान शिव और देवी पार्वती दोनों की उपस्थिति इस तीर्थ स्थल को और अधिक महत्वपूर्ण बनाती है। भगवान शिव को समर्पित ये पवित्र स्थल लाखों श्रद्धालुओं को अपनी ओर खींचता है। लेकिन क्या आप जानते हैं वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग एक शमशान भूमि पर स्थित है? जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है। इस भव्य मंदिर के पीछे छिपे हैं कुछ अनोखे रहस्य, कुछ ऐसे चमत्कार जिनके बारे में सुनकर आप दंग रह जाएंगे। कहा जाता है कि देवघर मंदिर की एक झलक पाने के लिए भक्त दूर दूर से आते हैं, मगर क्या वजह है इसकी? क्या है वो रहस्य जो इस मंदिर को बनाता है इतना खास? अगर आप बैद्यनाथ मंदिर के रहस्यों के बारे में नहीं जानते तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिए। दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि कमेंट बॉक्स में जय बाबा बैजनाथ जरूर लिखें। श्री बैद्यनाथ शमशान की राख से प्यार किया, राख का ना कोई रंग है गोरा, ना कोई काला भेद यहाँ, भस्म के नीचे छिप जाते हैं जाति रूप के सब खेद यहाँ। जब महादेव ने ही रूप को त्यागा, तू क्यों इसमें उलझा है? ये जिस्म तो बस एक सराय है जिसमें तेरा मन उलझा है। अष्टावक्र के 8 अंगों में टेढ़ापन ही टेढ़ा था। विद्वानों की उस सभा में व्यंग्य का गहरा घेरा था। पर जब ज्ञान की गंगा बह निकली तो सब ज्ञानी बौने रह गए। रूप की चर्चा करने वाले पानी पानी होकर बह गए। चेहरा नहीं चरित्र चमकता है जब सत्य का सूरज उगता है। महादेव के चरणों में तो बस बोध का मस्तक झुकता है। जिसे तू आज शीशे में देख हर पल घमंड से भरता है। दूसरे के सांवले रंग पे तू क्यों तीखा व्यंग्य करता है? बीमारी की एक दस्तक ही इस रंगत को फीका कर देगी। झुर्रियों की वो एक लकीर तेरा सारा गुरूर हर लेगी। ये खाल तो बस एक लिबास है जो मौत के घाट उतरना है। इस गोरी रंगत के पीछे तुझे क्यों जिंदा ही मरना है? काले यमुना के दह में भी वो श्याम सुंदर ही बसता है। सांवले रंग के भीतर ही वो जग का स्वामी हंसता है। रंगों की इस छोटी सोच ने तुझे सत्य से दूर किया। अपनी ही नजर में तूने खुद को कितना मजबूर किया। ना काला बुरा ना गोरा भला, ये सब तो कुदरत की माया है। मिट्टी के ही ये सब रंग है, मिट्टी में ही सिमटी छाया है। किसी के अंग या रंग को टोकना महादेव का अपमान है। हर जीव में वो शिव बैठा है, क्या तुझे इतना भी ज्ञान है? जब तू किसी की देह हंसता है, तू उस कलाकार को टोकता है। तू अपनी तुच्छ सी बुद्धि से उस दिव्य कला को रोकता है। हृदय की सुंदरता ढूंढ मुसाफिर, बाहर तो बस धोखा
की लपटें उठेंगी तो ये चमड़ी पहले जलेगी। ना ये रंग साथ जाएगा, ना ये बनावट साथ चलेगी। राख का ढेर बनेगा जब तू, तो कौन तुझे पहचान पाएगा। बस तेरा प्रेम और तेरी दया ही शिव नाम बनकर रह जाएगा। मिटा दे ये रंग का पर्दा और रूह से रूह को मिलने दे। शिव की इस बगिया ने हर फूल को अपनी तरह खिलने दे। मिट्टी की खाद, मिट्टी का रंग, शिव है भीतर, क्यों है दंग। हर हर महादेव, हर हर महादेव। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। हर हर महादेव। अभी आपने सुना कि जिस गोरी चमड़ी और रूप पर हम अहंकार करते हैं, वो तो बस मिट्टी का एक अस्थाई लिबास है। विचार कीजिए, जो महादेव पूरी सृष्टि के स्वामी हैं, उन्होंने महलों के रेशम को त्याग कर श्मशान की राख को अपना श्रृंगार बनाया। क्योंकि राख का कोई रंग नहीं होता, वो सबको एक समान कर देती है। किसी के सांवले रंग या शारीरिक बनावट का मजाक उड़ाना उस महादेव की कला का अपमान है जिसने हम सबको गढ़ा है। याद रहे, समय की एक झुर्री या बीमारी की एक दस्तक इस सारी रंगत को फीका कर देगी। अंत में चिता पर ये खाल ही सबसे पहले जलेगी। साथ जाएगा तो केवल आपका प्रेम, करुणा और साफ नीयत। बाहरी धोखे को छोड़िए और रूह की सुंदरता को पहचानिए। क्योंकि शिव बाहरी रूप में नहीं, शुद्ध बोध में बसते हैं। मिट्टी की खाल है, मिट्टी का ही रंग, भीतर है शिव, तो क्यों है दंग। हर हर महादेव। गोरी चमड़ी पे इतना गुमान मत कर, ये तो माटी की एक खाल है। आज खिली है धूप जैसी, कल ये ढलती हुई एक ढाल है। बाहरी रंगत तो बस चंद रोज का एक झूठा तमाशा है। महादेव के पास तो बस तेरी साफ नीयत की आशा है। वो जो तीनों लोकों का स्वामी है, उसने भस्म को अपना श्रृंगार किया। महलों के रेशम को छोड़कर शमशान की राख से प्यार किया। राख का ना कोई रंग है गोरा, ना कोई काला भेद यहाँ। भस्म के नीचे छिप जाते हैं जाति रूप के सब खेद यहाँ। जब महादेव ने ही रूप को त्यागा, तू क्यों इसमें उलझा है। ये जिस्म तो बस एक सराय है जिसमें तेरा मन उलझा है। अष्टावक्र के
था। विद्वानों की उस सभा में व्यंग्य का गहरा घेरा था। पर जब ज्ञान की गंगा बह निकली तो सब ज्ञानी बौने रह गए। रूप की चर्चा करने वाले पानी पानी होकर बह गए। चेहरा नहीं चरित्र चमकता है जब सत्य का सूरज उगता है। महादेव के चरणों में तो बस बोध का मस्तक झुकता है। जिसे तू आज शीशे में देख हर पल घमंड से भरता है। दूसरे के सांवले रंग पे तू क्यों तीखा व्यंग्य करता है। बीमारी की एक दस्तक ही इस रंगत को फीका कर देगी। झुर्रियों की वो एक लकीर तेरा सारा गुरूर हर लेगी। ये खाल तो बस एक लिबास है जो मौत के घाट उतरना है। इस गोरी रंगत के पीछे तुझे क्यों जिंदा ही मरना है। काले यमुना के दह में भी वो श्याम सुंदर ही बसता है। सांवले रंग के भीतर ही वो जग का स्वामी हंसता है। रंगों की इस छोटी सोच ने तुझे सत्य से दूर किया। अपनी ही नजर में तूने खुद को कितना मजबूर किया। ना काला बुरा ना गोरा भला ये सब तो कुदरत की माया है। मिट्टी के ही ये सब रंग है, मिट्टी में ही सिमटी छाया है। किसी के अंग या रंग को टोकना महादेव का अपमान है। हर जीव में वो शिव बैठा है, क्या तुझे इतना भी ज्ञान है। जब तू किसी की